الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور دیگر حاضرین جمعہ اللہ تبارک و تعالی میری اور آپ کی ہر قسم کی حمد و ثنا ہر قسم کی تعریف اور توصیف اور ہم سب کی عبادتوں ریاضتوں اور بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے جو ہم سب کا تنہا خالق ہے تنہا مالک ہے اور تنہا معبود برحق بھی ہے۔ درود و سلام ہو نبی آخر الزماں پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے خیر کا معلم بنا کر بھیجا شر پر متنبہ کرنے والا بنا کر بھیجا اچھائی اور برائی کا فرق سمجھانے ہر اچھی بات کے طرف لپکنے اور ہر بری بات سے دور رہنے کی تعلیم دینے والا بنا کر دنیا میں بھیجا جنہوں نے ہم اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بھیجی ہوئی ہر نعمت اور سب سے بڑی نعمت نعمت اسلام کی قدر شناسی سکھلائی جنہوں نے ہم اور آپ کو اپنی عملی زندگی میں یہ سکھلایا بتلایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ملنے والے موقعوں کا استعمال کیسے ہونا چاہیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ملنے والے نیکیوں کے موسم کا کیسے استقبال اور استغلال ہونا چاہیے کیسے ان نعمتوں کے موسم میں اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے قریب کرنے کی کوشش کرنی چاہیے اور کیسے زندگی کے ہر گزرتے لمحے کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ سے نزدیک اور قریب ہونا چاہیے جہنم سے اور جہنم تک لے جانے والے اعمال سے کیسے دور ہونا چاہیے یہ سب کچھ سکھلایا اور بتلایا ہے۔ حاضرین جمعہ
एक मुसलमान की हैसियत से हम इस बात से बखूबी वाकिफ़ हैं कि इस्लाम के जो पांच बुनियादी रुकन हैं, इस्लाम की जो पांच बुनियादी हैं, उनमें से चौथा रुकन रोज़ा है। माह रमज़ान का रोज़ा ये अरकानी इस्लाम में से एक रुकन है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुनियल इस्लाम अला खम्स, इस्लाम की बुनियाद पांच बातों पर रखी गई है। उनमें से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शहादतैन, नमाज और ज़कात का तज़किरा करने के बाद कहा, वसौम रमज़ान, माह रमज़ान के रोज़े, ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से इस दीन की बुनियाद करार दिए गए हैं, इस दीन का रुकन करार दिए गए हैं। मेरा और आपका दीन अगर एक इमारत है तो हमारे दीन की इमारत जिन बुनियादों पे खड़ी है उनमें से एक अहम बुनियाद माह रमज़ान का रोज़ा भी है। हाज़िर गिरामी, अल्लाह तबारक व तआला ने जब माह रमज़ान के रोज़े को इस्लाम की बुनियाद करार दिया है, इस्लाम की इमारत की पांच बुनियादों में से एक अहम बुनियाद करार दिया है, तो इसकी अहमियत का अंदाज़ा खुद ब खुद लगाया जा सकता है। लेकिन अगर हम इसको समझना चाहें, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीगर अहादीस और इस्लामी शरीयत की तालीमात की रोशनी में, तो यकीन माने इंसानी ज़िंदगी में ईमान का जो मैदान है, ईमान का जो पूरा का पूरा एक सिलसिला है, उस सिलसिले में रोज़े की बड़ी गैर मामूली अहमियत है। किताब व सुन्नत की रोशनी में रोज़ा अजीम तरीन इबादत है। एक मुसलमान की हैसियत से, इस इबादत से एक मुसलमान का रिश्ता दरअसल ईमान से उसके रिश्ते को मजबूत करने और उसके दीन को सही बुनियादों पे कायम रखने और उसके दीन को मजबूती दिलाने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने रखा हुआ है। इसीलिए आप देखिए, हर वो इंसान जो माह रमज़ान के रोज़े सही नीयत के साथ रखता है, पूरे एहतमाम के साथ रखता है, माह रमज़ान के ये रोज़े उस इंसान की ईमानी और अमली ज़िंदगी को मजबूती अता करने का सबब बनते हैं। हर वो इंसान जो ये रोज़ा रखता है और रोज़ा रखने में अल्लाह ताला के साथ मुखलिस होता है, रोज़े को उसकी कैफियतों के साथ रखता है, वो खुद ब खुद महसूस करता है कि उसकी ईमानी कैफियत माह रमज़ान की इब्तिदा में जैसी थी, उसके मुकाबले में माह रमज़ान की इंतहा में ज़्यादा मजबूत हुआ करती। हाज़िर गिरामी, इसीलिए आज मैंने ये बात मुनासिब समझी कि बहुत जल्द माह रमज़ान दस्तक देने वाला है, शुरू होने जा रहा है। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला हम सबको उस महीने तक पहुँचाए और इस महीने का कमा हक हो हक अदा करने की हम सबको तौफीक अता फरमाए, आमीन। अब ये जो महीना आने वाला है, इस महीने की सबसे अजीम इबादत रोज़े हैं, तो इन रोज़ों की अजमत क्या है, इन रोज़ों का इस्लामी शरीयत में मुकाम क्या है और इन रोज़ों का हमारी और आपकी ज़िंदगी से कैसा गहरा ताल्लुक है, इस मसले को हम और आप समझें और उसी जज्बे से इस रोज़े को रखने की कोशिश करें जो शरीयत इस्लामिया में हम और आप से मतलूब हैं। कुरान और सुन्नत अगर हम और आप पढ़कर देखें तो सबसे पहली बात ये मालूम होती है कि ये इबादत अजीम है और इंसान की जो बदनी इबादतें होती, आपको मालूम है इबादतें जो अमल अल्लाह ताला के लिए बंदा करता है, हर वो अमल जो बंदा अल्लाह ताला की रज़ा और खुशनुदी के लिए करता है वो अल्लाह ताला की इबादत। अब इन इबादतों में कुछ इबादतें ऐसी हैं जो खालिस बदनी है, यानी इंसान का सिर्फ बदन उसमें इस्तेमाल होता है, जैसे नमाज है और रोज़ा है। कुछ इबादतें ऐसी हैं जिसमें इंसान का माल लगता है, जैसे ज़कात है, सदक़ात व खैरात हैं। और कुछ इबादतें ऐसी हैं जिनके अंदर इंसान का माल भी लगता है, बदन भी लगता है, जैसे हज बैतुल्लाह है, इसमें इंसान को जिस्म भी इस्तेमाल करना पड़ता है और अपना पैसा भी इस्तेमाल करना पड़ता है। इस्लामी शरीयत की नज़र में रोज़ा बदनी इबादतों में नमाज के बाद सबसे अहम तरीन इबादत है। इंसान जो अपने बदन से अमाल करता है, इंसान जो अपने बदन से इबादतें करता है, इन इबादतों में, बदनी इबादतों में नमाज के बाद सबसे अहम तरीन इबादत ये रोज़ा है। इसीलिए इस्लामी शरीयत ने इसे इस्लाम का रुकन करार दिया, इस्लाम की बुनियाद करार दिया।
और ये इबादत अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक इस कदर ज़्यादा ऊँची इबादत और इंसानों की तरबियत में इसका इतना बड़ा असर है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस इबादत को पिछले अंबिया की शरीयतों में भी मशरू करार दिया था, इस उम्मत के अंदर भी अल्लाह ताला ने इस इबादत को मशरू करार दिया। अहले इल्म लिखते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने जिन अहकाम को शरीयतें बदलती रहीं, जमानो मकान के एतबार से, अंबिया और रसूल के एतबार से अल्लाह ताला ने शरई अहकाम में तफसीलात बदलते रहने का एक सिलसिला जारी रखा। कुछ चीज़ें पिछली शरीयतों में जायज़ होती थी, अगली शरीयतों में नाजायज करार दी जाती थी। पिछली शरीयतों में हलाल नहीं थी, अब नई शरीयतों में हलाल करार दी जाती हैं। शरीयतों में इस किस्म की तब्दीली अल्लाह ताला करता रहता था। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले तक ये सिलसिला चलता था, लेकिन कुछ इबादतें ऐसी थीं जिन इबादतों को अल्लाह ताला ने हर शरीयत के अंदर बरकरार रखा, इसलिए कि वो इबादत अल्लाह के नज़दीक भी बड़ी महबूब है और इसलिए भी कि वो इंसानों की तरबियत के बाब में बड़ी अजीम इबादत है, और ऐसी ही इबादतों में से रोज़ा एक अजीम इबादत। इसीलिए अल्लाह ताला ने कहा कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, ईमान वालों तुम पर रोज़े फ़र्ज़ करार दिए गए, कमा कुतिबा अलल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम, जैसा कि तुमसे पहले वाले लोगों पर भी फ़र्ज़ करार दिए गए थे। ये रोज़ों की इबादत अल्लाह तबारक व तआला ने तुम पर फ़र्ज़ करार दी है, ये रोज़े रखना, इस इबादत को अंजाम देना तुम पर फ़र्ज़ है। बिल्कुल वैसे ही जैसे अल्लाह ताला ने पिछली उम्मतों के अंदर भी इसको फ़र्ज़ करार दिया था, उन पर भी वाजिब था, आप पर भी वाजिब है कि इस महीने के रोज़े आप रखें। इससे मालूम ये होता है कि रोज़ा न सिर्फ ये कि हमारी और आपकी शरीयत का मसला है, पिछली शरीयतों में भी अल्लाह ताला ने रोज़ा रखा था, इसलिए कि ये अल्लाह की पसंदीदा तरीन इबादतों में से एक है। और इतना ही नहीं, इंसान की तरबियत में इनका बड़ा अजीम किरदार है। हाजिर ने गिरामी, कुरान और सुन्नत का मुताला करके देखें ये रोज़ा कितनी अजीम इबादत है, इस रोज़े की अजमत कुरान और सुन्नत में किस कदर ज़्यादा है, अल्लाह ताला के नज़दीक इसका मुकाम और मर्तबा क्या है। अगर हम और आप इसको देखना चाहें तो रोज़े को अल्लाह ताला ने बहुत सारी इम्तियाजी खसूसियात अता फरमाई। उन्हीं में से एक खसूसियत ये भी है कि रोज़ा एक ऐसी इबादत है जो रियाकारी से पाक इबादत होती है। अल्लाह की दूसरी इबादतें भी हैं, हम नमाज पढ़ते हैं, अल्लाह की इबादत है, लेकिन जब हम नमाज पढ़ते हैं, नमाज पढ़ते हुए दुनिया हमें देखती है। हम अल्लाह के नाम में माल खर्च करते हैं, अल्लाह की इबादत है, लेकिन खर्च करते हुए कम से कम जिसको दे रहे हैं वो तो कम से कम देख रहा होता है। हम और आप हज करते हैं, अल्लाह ताला की बहुत अजीम इबादत है, लेकिन दुनिया फिर भी उसको देख रही होती है। जो इबादतें इबादत होने के साथ नजर आने वाली होती हैं, इन इबादतों में रियाकारी का दरवाज़ा खुलना ऐन मुमकिन है, और अक्सर व बेशतर इंसान हल्की सी गफलत की वजह से इस रियाकारी में मुब्तला होकर अपनी इबादत को ज़ाय कर लेता है। लेकिन रोज़ा एक ऐसी इबादत है, ये इबादत अगर कोई इंसान इख्तियार करता है, दुनिया में किसी को नहीं पता होता कि ये बंदा रोज़ा रखा हुआ है कि नहीं रखा हुआ है। इसमें रियाकारी का दरवाज़ा अल्लाह ताला ने नहीं रखा है, इल्ला ही कि कोई इंसान खुद आगे बढ़कर अपनी ज़बान से उसका इजहार करे। वरना इबादत जब तक कर रहा है, एक ऐसी इबादत है जिस इबादत में रियाकारी का कोई इम्कान नहीं रहता है। आज मैं आपके सामने खड़ा हूं, आप मेरे सामने बैठे हैं, मैं रोजे से हूं कि नहीं हूं, आप रोजे से हैं कि नहीं है, ये आप जानते हैं या मैं जानता हूं। जिन्होंने मुझे खाते पीते ना देखा हो, मैंने आपको खाते पीते ना देखा हो, मैं बता नहीं सकता कि आपने रोजा रखा है कि नहीं रखा। अहले इल्म ने लिखा है कि यही वजह है कि ये इबादत रियाकारी से पाक इबादत है। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने इस इबादत के बारे में फरमाया कुल्लु अमल इब्न आदम लहु इल्ला सौम फइन्नहु ली व अना अज्ज़ी बिह, इब्न आदम का हर अमल उसके लिए होता है। अहले इल्म ने लिखा इब्न आदम के हर अमल में रियाकारी की गुंजाइश होती है कि वह दिखावा कर सकता है, सिवाय रोजे के कि रोजा एक ऐसी इबादत है फइन्नहु ली, वो रोजा सिर्फ मेरे लिए रखता है, इसमें रियाकारी का इम्कान नहीं होता। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने कहा इसका बदला मैं दूंगा, इसका बदला मैं अपनी तरफ से दूंगा। क्या मतलब है इसका? शारही ने हदीस ने लिखा कि इसका मतलब यह है कि यह इबादत खालिस अल्लाह ताला के लिए होती है,
इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने इस फर्ज रोजे का कोई मुतायन अजर अल्लाह ताला ने पहले से लोगों को नहीं बताया। आप जानते हैं नेकी के मुख्तलिफ काम, नेकी के मुख्तलिफ कामों की फजीलत अल्लाह तबारक व तआला ने बताई है। किसी अमल पे 10 नेकियों का वायदा किया, किसी पर 70 नेकियों का, 700 नेकियों का, 7000 नेकियों का, किसी का अल्लाह ताला ने हर कदम पे एक नेकी का वादा किया। अल्लाह ताला ने नेकियों के बदले कई एक ऐसे हैं जो बता दिए। लेकिन अहले इल्म में लिखा है इस हदीस में अल्लाह ताला ने ये कहा है, हदीस कुदसी के अल्फाज हैं कि रोजा बंदा चूंकि सिर्फ मेरे लिए रखता है, इसमें रियाकारी का शायबा नहीं है, इसलिए मैंने पहले से कोई तयशुदा फिक्स अजर नहीं रखा है। मैं उसकी कैफियत के एतबार से, बंदा जिस जज्बे और जिस कैफियत से रोजा रखता है उसी एतबार से मैं अपनी तरफ से उसे बदला दूंगा, मैं अपनी तरफ से उसे अजर अता करूंगा। अहले इल्म ने लिखा इससे पता यह चलता है कि रोजा एक ऐसी इबादत है कि इसमें कोई फिक्स अजर नहीं है। अब यह इंसान पर है कि अपने रोजे को कितना मेयारी बनाता है, किस कदर ज्यादा उसके अंदर क्वालिटी और कैफियत इंसान लाता है, अल्लाह तबारक व तआला की बंदगी का कैसा जज्बा उसके अंदर लाता है, यह बंदे का इम्तिहान है। और बंदा जिस मेयार का रोजा अल्लाह ताला के सामने लेकर जाता है, अल्लाह तबारक व तआला पहले तो अदल के बाब में उसके बराबर, फिर फजल के बाब में अल्लाह ताला अपनी मर्जी से जितना नवाजना चाहे नवाज सकता है, जितना नवाजना चाहे अल्लाह ताला नवाज सकता है। यह इस इबादत की बहुत बड़ी अजमत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस कुदसी में यह जो बात बयान फरमाई, अस्सौमुली व अना अज़ी बिह, तो इस हदीस के टुकड़े का मफहूम बयान करते हुए अहले इल्म ने यह दोनों बातें लिखी हैं। एक तो यह कि यह रिया से पाक इबादत है, इसलिए अल्लाह को सबसे ज्यादा पसंद है, और दूसरी तरफ यह भी लिखा है कि इसका कोई तयशुदा अजर अल्लाह ने पहले से रखा नहीं। अब यह बंदे का कमाल है कि यहां से एक रोजे से जितना कमा सकता है कमाए, महीने भर के रोजों से जितना कमा सकता है कमाए, कोई फिक्स नहीं है। यह बंदे की मेहनत और कोशिश और अपने रोजे की कैफियत की फिक्र बंदे के अंदर जितनी होगी उसी कदर ज्यादा इस रोजे के अजर से बंदा नवाजा जाएगा। हाजी ने गिरामी, इस रोजे की अजमत का एक पहलू यह भी है कि ये रोजा मेरा और आपका मुहाफिज है। अल्लाह के फजलो करम के बाद रोजा मेरा और आपका मुहाफिज है। अल्लाह तबारक व तआला इस रोजे के जरिए मेरी और आपकी हिफाजत फरमाता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी बयान फरमाया, आपने फरमाया अस्सियामु जुन्ना या अस्सौमु जुन्ना। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि रोजा एक ढाल है, रोजा एक ढाल है। मैदान जंग में जब तीरों तलवार से जंग हुआ करती थी तो दुश्मन की तलवार से बचने के लिए ढाल इस्तेमाल की जाती थी और उसके वार को नाकाम किया जाता था। नबी अलैहिस्सलाम ने कहा जिस तरह मैदान जंग में ढाल दुश्मन के वार से बंदे की हिफाजत करती है, बिल्कुल इसी तरह ये रोजा भी ढाल है। क्या मतलब है इसका? इसके मफहूम में कई बातें अहले इल्म ने लिखी। ये रोजा हमारी हिफाजत का सबब बनता है। अव्वल आखिर मुहाफिज तो अल्लाह, लेकिन जो असबाब अल्लाह ने हिफाजत के रखे उनमें से एक सबब ये रोजा भी है। इस रोजे के जरिए अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाता है। कैसे अल्लाह ताला हिफाजत फरमाता है? अहले इल्म ने लिखा कि ये रोजा दुनिया में हमारी हिफाजत है कि दुनिया के फितनों से अल्लाह तबारक व तआला रोजे की बरकत से हमारी हिफाजत फरमाता है। जो बंदा जिस कदर ज्यादा रोजा रखता है उसी कदर ज्यादा अल्लाह ताला दुनिया में एक बंदे के दीन और ईमान की हिफाजत करता है। जो बंदा जिस कदर ज्यादा रोजों का एहतिमाम करता है उसी कदर उसके रोजे बुराइयों की राह में रुकावट बनते हैं और इंसान पर होने वाले शैतानी हमलों से उसका दिफा करने का सबब बनते हैं। आप जानते हैं इंसान पर शैतान चौतरफा हमला करता है, हर तरफ से हमला करता है, और खास तौर पर अक्सर इंसान एक तरफ से चौकन्ना हो तो दूसरी तरफ से हमला करता है, इंसान दूसरी तरफ से चौकन्ना हो तो तीसरी तरफ से हमला करता है। शैतान 2400 घंटे, दिन के 2400 घंटे, हफ्ते के सातों दिन, जिंदगी के हर पल आप पर और मुझ पर मुसलसल हमले करता रहता है। नबी अलैहिस्सलाम के इस जुमले का मतलब अहले इल्म ने लिखा है क्या, सौमो जुन्न, कि ये रोजा ढाल है। तो इसका मतलब यह हुआ
कि जिस बंदे को रोजा रखने की आदत हो, जो बंदा रोजा रखता हो, जो रोजों का एहतमाम करे, अल्लाह तबारक व तआला शैतान के चौतरफा हमलों से इस रोजे को हिफाजत का जरिया बना देगा। आप उसका मामूली सा मुशाहदा अगर करना चाहें तो देख लें माह रमजान में खुद आपका और मेरा रोजा आपको और मुझको कितनी बुराइयों से रोक लेता है। शैतान के बहुत सारे हरबे जो आम दिनों में हम और आप पर कामयाब हो जाते हैं, माह रमजान में कितने एहतमाम से हम और आप उन हरबों को नाकाम कर देते। ये हम अपने कमजोर ईमान के साथ महसूस कर रहे हैं। जिस दिन ईमान वाकई मानों में कवी होगा, इसको हम खुली आंखों देखेंगे कि ये रोजा इस दुनिया के अंदर दुनिया और शैतान के और नफ्स के फितनों से मुकाबले के बाब में बड़ी अहम ढाल बनेगा। शैतान के हमलों से भी अल्लाह हिफाजत का जरिया बनाएगा इस रोजे को। नफ्स के जो हमले होते हैं उनसे भी अल्लाह ताला हिफाजत का जरिया इस रोजे को बनाएगा। और तीसरे नंबर पर दुनिया और दुनिया की रंगीनियां और दुनिया के फितने ये मुझ पर और आप पर हमला आवर होते हैं, अल्लाह ताला इस रोजे को वहां भी ढाल बनाएगा। ये दुनिया में रोजा हमारा और आपका मुहाफिज कैसे बनता है उसकी तफसील है। लेकिन अहले इल्म ने लिखा है कि नबी अलैहिस्सलाम की एक दूसरी हदीस से यह भी मालूम होता है कि नबी अलैहिस्सलाम ने कहा अस्सौमु जुन्नह युत्तका बिहा मिनन नार, रोजा वो ढाल है कि जिससे बंदा आखिरत में जहन्नम से बचा लिया जाता है। हमारे बाज गुना या हमारी बाज कोताहियां या हमारी बाज गलतियां मुझको और आपको जहन्नम का मुस्तहिक बना देंगी, और अल्लाह तबारक व तआला चाहेगा तो इस रोजे को, जिस रोजे को हमने पूरे इखलास के साथ रखा हो, पूरी कैफियत के साथ रखा हो, इस रोजे को जहन्नम और हमारे दरमियान अल्लाह ताला ढाल बना देगा। मेरी और आपकी बदामालियां मुझको और आपको जहन्नम की तरफ खींचेंगी और अल्लाह तबारक व तआला इस रोजे को उस राह में ढाल बनाएगा, रुकावट बनाएगा। अल्लाह ताला इस रोजे की बरकत से, रोजे की फजीलत से, रोजे के इवज या रोजे के बदले के तौर पर जहन्नम में जाने के बजाय अल्लाह ताला इस रोजे को सबब बनाकर जहन्नम में दाखिल होने से हम और आपको रोक लेगा। ये रोजे की अजमत, ये रोजे की अजमत है जो नबी अलैहिस्सलाम ने मुझको और आपको बताई है कि ये रोजे मेरी और आपकी दुनिया के अंदर भी और मेरी और आपकी आखिरत के अंदर भी मेरे और आपके लिए ढाल बन जाएंगे। ये इतनी अजीम इबादत है और अल्लाह ताला के नजदीक इस कदर ज्यादा पसंदीदा है। हाजिने गिरामी, इन रोजों के बारे में अगर किताब और सुन्नत की तालीमात हम और आप देखें तो पता ये चलता है कि ये रोजे मेरे और आपकी तरबियत का भी सामान, ये रोजे मेरी और आपकी तरबियत करते। कैसी तरबियत करते? ये रोजे मुझको और आपको सब्र भी सिखाते हैं, ये रोजे मुझको और आपको शुक्र भी सिखाते हैं। याद रखें, इस दुनिया के अंदर हमारा और आपका जो इम्तिहान हो रहा है खैर और शर के जरिए होता है। खैर और शर के जरिए अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश होती। अल्लाह ने फरमाया वनबलूकुम बिश्शर वल खैर फितना, हम तुम्हें शर और खैर के जरिए आजमाते हैं। इस्लाम कहता है अगर खैर से आजमाए तो शुक्र करो और शर से अगर अल्लाह ताला आजमाए तो सब्र करो। तुम्हारी जिंदगी का खुलासा यही है कि सब्र और शुक्र का सलीका तुम्हें आ जाना चाहिए। और जिस बंदे को सब्र का सबक याद आ जाए, जिस बंदे को शुक्र का सबक याद आ जाए और सही मुकाम पे सब्र कर ले जाए, सही मुकाम पे शुक्र कर ले जाए, वह इस दुनिया के इम्तिहान में कामयाब हो जाता है। और रोजों का ये कमाल है कि ये रोजे मुझको और आपको सब्र और शुक्र दोनों का सबक सिखाते हैं। नमाज फजर, तुलू फजर से लेकर फजर सादिक के तुलू से लेकर गुरूब आफ्ताब तक हम सब्र का इम्तिहान देते हैं। प्यास लगती है, भूख लगती है, थकान महसूस होती है, तबीयत में बेचैनी होती है, तबीयत में ऊंच नीच महसूस होती है, लेकिन इस सब के बावजूद हम सब्र करते हैं। मुसलसल 30 दिन तक हम सब्र का तजर्बा करते हैं तो ये हम और आपको सब्र करने का सलीका सिखलाती है कि दुनिया के अंदर और खास तौर पर दीन पर अमल करते हुए जो मुश्किल महसूस होती है, जो तकलीफ महसूस होती है, इस पे सब्र करना तुम्हारी कामयाबी की बुनियाद है। ये सुबह से शाम तक मुझको और आपको रोजा सिखलाता है। तो गुरूब आफ्ताब के साथ ही इफ्तार करना, अल्लाह ताला की दी हुई नेमतें खाना और उसके बाद रात भर इबादत का एक मौका हमारे पास रहता है, ये मुझको और आपको शुक्र का सबक याद दिलाता है।
ये रोजा मुझको और आपको सब्र भी सिखाता है, शुक्र भी सिखाता है। और जो बंदा वाकई मानों में इस एक महीने में सब्र और शुक्र की तरबियत हासिल कर लेता है, साल के बकिया 11 महीनों तक इस तजर्बे की रोशनी में अपनी जिंदगी को संभाल सकता है, अपनी जिंदगी को संवार सकता है। अल्लाह के फजल करम से रोजे की यह भी एक अजमत है कि यह रोजा मेरा और आपका मुरब्बी है, यह मेरी और आपकी तरबियत करता है कि जिंदगी में सब्र और शुक्र कैसे किया जाता है, यह मुझको और आपको सिखला कर जाता है। एक महीने की सब्र और शुक्र वाली यह तरबियत साल के बकिया 11 महीनों तक मुझको और आपको जिंदगी जीने का सलीका सिखला कर जाती है। हाजीन गिरामी, ये रोजा मेरी और आपकी तरबियत इस हैसियत से भी करता है कि हम हलाल और हराम का फर्क सीख सकते हैं। आप जानते हैं इस दुनिया के अंदर इंसान के लिए जो बड़ा फितना, बड़ी आजमाइश है, वो हलाल और हराम की हुदूद का ख्याल रखना है। हर चीज के अंदर, हर मामले के अंदर अल्लाह ताला ने हलाल और हराम की हद मुतय्यन की। अल्लाह ताला ने शरीयत इस्लामिया के तफसीली अहकाम में हलाल और हराम, जायज और नाजायज की हद अल्लाह ताला ने मुतय्यन की है। इम्तिहान मेरा और आपका यह है, हलाल को अपनाएं, हलाल से फायदा उठाएं, हराम से बचें, हराम को दूर तक रखें, दूर रहें उससे, उसके नजदीक भी फटकने ना पाए। यह हमारी और आपकी जिंदगी का एक अहम मकसद है। रोजा मुझको और आपको हलाल और हराम का यह फर्क याद भी दिलाता है, हलाल को अपनाने और हराम से बचने की तरगीब भी दिलाता है। आप जानते हैं आप दिन के 12 घंटे 14 घंटे तक जो चीजें आपको आम दिनों में हलाल थी, अल्लाह ताला ने रोजेदार पर हराम करार दी हैं। खाना पीना, अपनी शहवात, जायज ख्वाहिशात जो आम दिनों में जिनका पूरा करना जायज था, बल्कि बाईस अजर सवाब भी था, इन दिनों के अंदर रोजे की हालत में रहने वालों के लिए अल्लाह ताला ने हराम करार दी हुई। एक बंदा इन एक महीने के अंदर इन हलाल चीजों को अपने ऊपर वक्ती तौर पर हराम रखकर या अपने आंखों से बचा कर रखकर यह तरबियत हासिल करता है कि साल के बकिया 11 महीनों में अल्लाह के हराम करदा चीजों को हराम कैसे समझना चाहिए, कैसे उनसे बचना चाहिए, और वहीं अल्लाह ताला की हलाल करदा चीजों से कैसे फायदा उठाना चाहिए, रोजा यह भी सिखला कर जाता है। हम अपने नफ्स के अंदर आम दिनों में कमजोरी ये पाते हैं, पता है हराम है लेकिन रुक नहीं पाते। रोजा रखते हुए अपने आप को याद दिलाएं कि आज जिस तरह मैं हलाल खाने को अल्लाह के हुक्म से अब वक्ती तौर पे दिन के वक्त में हराम समझता हूं, पीने को मैं अपने आप को हराम समझता हूं, मैं अपने आप की जिंदगी के अंदर अपनी जायज ख्वाहिशात को दिन के वक्त में रोजे की हालत में पूरा करने से रुकने को जरूरी समझता हूं, यही सबक मुझे बकिया जिंदगी के लिए भी लेकर चलना है कि यह रोजा हलालो हराम का फर्क सिखलाता है, हराम पर कैसे आदमी कंट्रोल रखे, कैसे अपने आप को पर काबू रखे, यह हम और आपको यह रोजा सिखला कर जाता है। भाइयों, इस दुनिया के अंदर हम और आप अल्लाह ताला के सामने बंदगी का इम्तिहान दे रहे हैं। इस बंदगी के इम्तिहान में हम और आपको हर हाल में कामयाब होना है, इसलिए कि एक मर्तबा की कामयाबी हमेशा की कामयाबी है और इस इम्तिहान में एक मर्तबा की नाकामी हमेशा की नाकामी है। ईमान पर मौत होगी, हमेशा की कामयाबी है। अल्लाह ना करे कुफ्र और शिर्क पर मौत हो जाए या बिदअतों पे हो जाए या गुनाहों की कसरत पर हो जाए तो ये नाकामी बड़ी खतरनाक है, या तो हमेशा की जहन्नम होगी या एक लंबी मुद्दत तक जहन्नम में जलना पड़ेगा। इतने खतरनाक इम्तिहान में हम और आपको अगर कामयाब होना है तो हमें यह पता लगना चाहिए कि हम नाकाम कहां से होते हैं। अहले इल्म ने लिखा, अल्लामा इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि शैतान इंसान को अल्लाह की बंदगी की राह से जो गुमराह करता है दो रास्तों से करता है। एक तो शुबहात का फितना होता है कि दीन के मामले में तरह तरह के शुबहात पैदा करता है कि जिसके नतीजे में आदमी का ईमान मुतजलजल हो जाए, आदमी का अकीदा बिगड़ जाए, आदमी का अल्लाह पर और अल्लाह की बयान करदा हकीकतों पर ईमान न रहे, यह शुबहात का फितना होता है। और शैतान दूसरा रास्ता जिससे इंसान को बंदगी की राह से हटाता है वो शहवात का फितना, ख्वाहिशात का फितना। रोजों के अंदर अल्लाह ताला ने ये कमाल रखा है, ये रोजों की अजमत का ये भी एक पहलू है कि ये हमारी और आपकी तरबियत यूं भी करता है कि हम शहवात का मुकाबला कैसे करें। हमारी अपनी नफ्स की ख्वाहिशात, हमारी और आपकी भूख, हमारी और आपकी प्यास और हमारी और आपकी दीगर जरूरतें जो आम दिनों में हम रुक नहीं पाते,
हम रमजान के एक महीने में अपने आप को इन ख्वाहिशात को, नफ्स की पसंदीदा चीजों को, नफ्स की मरगूब और मतलूब चीजों को हम अपने आप पर रोक लेते हैं, रुकावट अपने लिए पैदा कर लेते हैं। इस तरह हमारी तरबियत होती है कि शहवात का, ख्वाहिशात का मुकाबला कैसे किया जाता है। यह तरबियत अगर रमजान के महीने के साथ साथ साल के 11 महीने हमारे साथ चलती रही तो शैतान के हमलों में से आधा हमला तो वैसे ही नाकाम हो गया। शुभहात और शहवात में से शहवात का मुकाबला करने का सलीका इस रोजे ने मुझको और आपको सिखला दिया। और इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने एक बड़ी बारीक बात लिखी है, बड़ी ही अहम बात लिखी है कि जो इंसान शहवात में नाकाम होता है, शहवात की नाकामी ही अक्सर शुभहात में मुबतला करने का सबब बनती है, और वहीं शहवात में कामयाबी, शहवात के मुकाबले में कामयाबी शुभहात के मुकाबले में भी इंसान को मदद देती है। सुभानअल्लाह, अगर इस नुक्ते को हम और आप समझ लें तो ये समझ में आता है ये जो दुनिया है, ये जो शैतान है, ये जो नफ्स है जो मुझको और आपको बंदगी की राह से हटाने की कोशिश में लगे रहते हैं, ये रोजा शहवात के मुकाबले का वो सबक हमको सिखाता है, ख्वाहिशात के मुकाबले का वो सबक हमको सिखाता है कि जिसके नतीजे में अल्लाह के फजल व करम के बाद बड़ी आसानी के साथ हर फितने का मुकाबला करने की ताकत और इस्तेदाद अल्लाह ताला मेरे और आपके अंदर पैदा कर देता है। भाइयों, रोजा मेरी और आपकी तरबियत कई नाहियों से करता है। इस रोजे की अजमत यह है कि यह मुझको और आपको नेमतों की कदर का सबक भी सिखलाता है। यह रोजा नेमतों की कदर भी हम और आपको सिखलाता है। आप जानते हैं कि अल्लाह ताला की दी हुई नेमतों पर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला को यह बात पसंद है कि बंदा एक लुकमा खाता है तो लुकमा खाने के बाद अल्लाह ताला की हम्द बयान करे, अल्हम्दुलिल्लाह कहे। एक घूंट पानी अगर पीता है तो अल्लाह ताला की हम्दो सना करे, ये अल्लाह ताला को पसंद है। लेकिन अमलन इंसान का मामला ये कि रोजी आसानी से मयसर आती है, ठंडा मीठा पानी सामने चला आता है, उन नेमतों में जीते जीते इंसान नेमतों की कदर करना भूल जाता है, इंसान उन नेमतों की अहमियत को भुला देता है। एक महीने का रोजा आपको और मुझको याद दिलाता है कि आम दिनों में धड़ल्ले से जिस तरह हम खाते थे, पीते थे, पूरी आजादी के साथ खाते पीते थे, ये कितनी बड़ी नेमत थी जो अल्लाह ताला की मुझको और आपको हासिल है। ये रोजा मुझको और आपको नेमतों की कदर भी याद दिलाता है, नेमतों की पहचान फिर से हमारे दिलो दिमाग में ताजा करवाता है। ये रोजे की एक और अजमत है। इस रोजे की एक अजमत यह भी है कि ये रोजा मेरे और आपकी जिंदगी के अंदर समाज के, माशरे के, खानदान कबीले के, पड़ोस के, मोहल्ले के, बस्ती के मुस्तहिक और गरीब लोगों के दर्द को महसूस करने का सबक देता है। भूख और प्यास इंसान के लिए सबसे ज्यादा खतरनाक इम्तिहान होता है। माशरती इम्तिहान में भूख और प्यास का इम्तिहान सबसे ज्यादा शदीद होता है, लेकिन इसका एहसास उनको होता है जिनके पास खाना ना हो, पानी ना हो। एक आम इंसान, हम और आप जैसा इंसान अल्लाह की दी हुई नेमतों में जीते जीते इन महरूम इंसानों को भूल जाता है, समाज के कमजोर तबके को भूल जाता है, फकीरों मिस्कीनों को भूल जाता है। ये रोजा मुझको और आपको इस एक महीने में भूखा प्यासा रखकर ये याद दिलाता है कि आज तुम्हें अपनी भूख जितनी याद है, साल के 11 महीने समाज के, मुआशरे के फुकरा और मसाकीन भी तुम्हें याद रहना चाहिए। आज तुम अपने पेट भरने, अपनी प्यास बुझाने के लिए जितने बेताब हो, ये बेताबी अपने मोमिन भाई, मुसलमान भाई और समाज के गरीब और फुकरा के लिए भी महसूस होना चाहिए, इसलिए कि ईमान इसी का नाम है। अय्युहिब्बु लिअखीहि मा युहिब्बु लिनफ्सिही, अपने लिए जो बात पसंद करता है वही बात अपने भाई के लिए भी पसंद करे। ये सबक हम भूल जाते हैं। रमजान का रोजा मुझको और आपको याद दिलाता है कि समाज के भूखे प्यासों की भूख और प्यास को हमें महसूस करना चाहिए। हाजीने गिरामी, इस रोजे की अजमतों के हवाले हम तलाश करना चाहें बहुत सारे हैं। एक पहलू यह भी जिक्र कर देता हूं, इस रोजे का कमाल यह है कि अल्लाह ताला ने इंसान पर जो इबादतें फर्ज की हैं, उन इबादतों के सिलसिले में अल्लाह ताला ने दुनियावी फायदे भी इन इबादतों से जोड़ कर रखे। नमाज हो, जकात हो, आपका हज हो, आपका रोजा हो, आप किसी गैर किसी मखलूक पर एहसान करते हो, दो भी नेकी आप करें, इस नेकी का एक पहलू यह भी होता है कि अल्लाह ताला इसके दुनियावी फवाइद भी आपके साथ जोड़ कर रखा हुआ है। आपको इस्लाम यह सिखाता है
कि आप इबादत करें तो खालिस अल्लाह की इबादत, अल्लाह की बंदगी के जज्बे के साथ करें, आप अल्लाह ताला की इबादत ही के जज्बे से करें। और अगर कोई मादी फायदा लग कर आता है, दुनिया का कोई फायदा इबादत के साथ लगा हुआ चला आता है, तब भी आपकी असल नीयत अल्लाह की बंदगी की ही होनी चाहिए। लेकिन एक इंसान अगर देखे, ये रोजा इस हिसाब से भी बड़ी अजीम इबादत है कि जदीद तिब्बी दुनिया, मेडिकल साइंस जदीद दौर के अंदर यह बतलाती है कि आज इंसान के जिस्म के अंदर जो कैंसर के नाम पे बीमारी फैलती है, वो कैंसर दरअसल इंसान के जिस्म के, चाहे खून के अंदर हो या जिस्म के किसी उज़्व के अंदर हो, मुख्तलिफ किस्म के गंदा मवाद इकट्ठा हो जाने के नतीजे में वो कैंसर में तब्दील होकर इंसान की हलाकत सबब बनता है। जदीद मेडिकल साइंस का ये कहना है कि इंसान जब रोजा रखता है तो भूख और प्यास में जब बाहर से गिज़ा नहीं मिलती तो इंसानी जिस्म खुद अपने जिस्म के अंदर ये जो जायद चीजें जमा हुई होती हैं उनको खाकर अपने लिए ताकत हासिल करना शुरू करता है। इस तरह रोजा अल्लाह की इबादत तो इबादत है ही, इंसान के अपने अंदर बीमारी के जो असबाब आ रहे होते, बीमारी के लिए जो गलत मादा जमा हो रहा होता है, ये रोजा उस मादे को खाकर इंसान को एक सेहतमंद इंसान बना देता है। आज आपकी इत्तिला के लिए बताऊं, मेडिकल साइंस में कई ममालिक के अंदर बाज लोगों के इलाज के लिए रोजे को ट्रीटमेंट के तौर पर भी लोग इस्तेमाल करते हैं। एक मुसलमान की हैसियत से हम और आपको रोजा इसलिए नहीं रखना चाहिए कि हमें दुनिया के फायदे मिले, रोजा अल्लाह की इबादत के लिए रखना चाहिए। अस्सौमुली अल्लाह ही के लिए रोजा है तो उसी के लिए रखना चाहिए। लेकिन वहीं अल्लाह ताला की इस अजीम इबादत के फवायद और समारात को जहन में रखें कि अल्लाह ताला आपसे इबादत भी कबूल करता है और दुनिया के ऐसे फायदों से भी आपको और मुझको नवाजता है। हाजी ने गिरामी, बात को खत्म करने से पहले मैं ये बात आपके सामने रखना चाहता हूं कि याद रखें, ये रोजा बड़ी अजीम इबादत है। अब इस रोजे को वाकई मानों में वो रोजा बनाना जो अल्लाह के पास मतलूब है, हम और आपको कुछ बुनियादी बातों की तरफ तवज्जो देनी चाहिए। याद रखें, यह रोजा सिर्फ भूख और प्यास का नाम नहीं, फजर सादिक के तुलू से लेकर गुरूब आफ्ताब तक आप और मैं भूखे और प्यासे रह जाएं, यह सिर्फ रोजा नहीं है। रोजा दीगर बहुत सारे आमाल से, बहुत सारी बातों से मिलकर मुकम्मल रोजा बनता है। हम और आपको मुकम्मल रोजे का ख्याल रखना चाहिए। अहले इल्म ने लिखा है कि एक बंदा जब रोजा रखता है तो सिर्फ उसका पेट और उसका मुंह ही रोजा नहीं रखता, उसकी जबान भी रोजा रखती है, वो झूठ नहीं बोलता है, उसके आजाए जवारिह भी रोजा रखते हैं कि वो कोई नाजायज काम नहीं करते। इंसान अपने जाहिर और बातिन के साथ रोजा रखता है, यही रोजा असल में इंसान के अंदर होना चाहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन साम रमजान ईमान वहतिसाब गुफिर लहु मा तकद्दमा मिन ज़म्बी, जो बंदा रोजा रखे ईमान रखते हुए और अल्लाह के पास अजर व सवाब का यकीन रखते हुए, तो ऐसे आदमी के पिछले तमाम गुना माफ कर दिए जाते हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस के इस जुमले के, ईमान वहतिसाब, ईमान भी रखता हो और अल्लाह के पास अजर भी रखता हो, अहले इल्म ने लिखा है कि ये वो रोजा है जिसे शुऊरी रोजा कहते हैं। यानी आदमी ये नहीं कि रोज आदत की तरह रोजाना भूखा प्यासा उठा और शाम में जाकर खा लिया, महज एक आदत नहीं, ये इबादत है। रोजे को आदत के तौर पर नहीं, इबादत के तौर पे रखो। रोजे को एक रूटीन के तौर पर नहीं, पूरे शुऊर के साथ मैं अल्लाह की रजा की खातिर, अल्लाह के हुक्म के मुताबिक इस भूख और प्यास को और अपनी ख्वाहिशात पर काबू रखते हुए मैं इबादत कर रहा हूं, ये कैफियत, ये शुऊर, ये एहसास बंदे के दिल में सुबह से शाम तक जागा रहना चाहिए। ये इबादत को, इस रोजे को मुकम्मल बनाने की अहम बुनियाद है। उसके साथ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोजेदार को कुछ बातों से बचने की तलकीन की। अपने रोजे को मुकम्मल रोजा अगर हम बनाना चाहते हैं, नक्स से पाक रोजा अगर बनाना चाहते हैं, तो फिर हम और आपको क्या करना चाहिए? नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ला यरफुस, शहवत की बातें ना किया करे, शहवत की बातें ना किया करे। बीवी के साथ आदमी को इस्लामी शरीयत ने, अगर ऐसा इंसान है जो अपने नफ्स पर काबू रख सकता है, बोसा तक लेने की इजाजत दी। लेकिन उससे आगे कोई काम आगे करे, इससे इस्लाम ने मना किया। लेकिन बीवी के अलावा दोस्तों की महफिल में या किसी और मुकाम पे ऐसी चीजें जिनका ताल्लुक शहवात से है, ख्वाहिशात से है,
ऐसी कोई गुफ्तगू करना, ऐसी कोई चीज देखना, खासतौर पे टीवी सीरियल मोबाइल वगैरह में ऐसी चीजें देखना जो शहवात को हरकत में लाने वाली हैं या शहवात के बाप से ताल्लुक रखने वाली, ला यरफुस, रोजेदार को चाहिए ऐसी तमाम बातों से परहेज करे। वला यस्खब, नबी अलैहिस्सलाम ने दूसरा हुक्म यह दिया कि रोजे की हालत में आदमी चीखो पुकार ना करे, जोर जोर से आवाज लगाना, बाजारों में चीखो पुकार करना, व्यापार करने वाला व्यापार की हद तक बात करे लेकिन चीखो पुकार आवाज करते हुए फिरना, ये नहीं। इस्लाम कहता है कि रोजा अगर तुम रख रहे हो उस रोजे का असर तुम्हारी पर्सनालिटी तुम्हारी शख्सियत में नजर आना चाहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और बात बयान फरमाई, मन लम यदा कौल ज़ूरी वल अमल बिह فليس لله حاجة أن يضع طعامه وشرابه, रोजेदार को झूठ नहीं बोलना चाहिए। अल-इल्म ने कहा इस हदीस में जो अल्लाह के नबी ने कहा कौल ज़ूर, आमतौर पर इसका तर्जमा यूं किया जाता है कि झूठ नहीं कहना चाहिए, लेकिन ज्यादा सही तर्जमा सिर्फ झूठ तक नहीं है, कोई भी बातिल बात नहीं कहनी चाहिए, कोई भी गलत बात नहीं कहनी चाहिए। आदमी झूठ भी ना कहे, आदमी किसी भी किस्म की कोई भी बात जिसका जबान से निकलना गलत हो सकता है वो गलत बात अपनी जबान तक आने ना दे, हत्ता कि किसी आदमी को जबान से तकलीफ देने वाली बात करना। आप झूठ नहीं बोल रहे, सच बोल रहे हैं, लेकिन आपके सच से बिला वजह किसी आदमी को तकलीफ हो रही है, यह भी आपके रोजे के खिलाफ है। कौल ज़ूर का मफहूम यही है कि बातिल बात, जो भी बात शरीयत इस्लामिया की नजर में नापसंदीदा, इंसान की जबान पे नहीं आनी चाहिए। वल अमल भी, और ऐसे ही शरीयत की नजर में जो भी बात झूठी है या शरीयत इस्लामिया की नजर में जो भी बात बातिल करार पाती है, ऐसी किसी बात पे बंदे का अमल नहीं होना चाहिए, बंदे को इससे परहेज करना चाहिए। नबी अलैहिस्सलाम ने हम और आपको इस बात का हुक्म दिया है। हाजिन गिरामी, मुख्तसर अल्फाज में अगर कहना चाहें तो यूं कहिए कि इस्लाम मुझको और आपको यह सिखलाता बतलाता है कि अपने रोजे को मुकम्मल रोजा बनाने के लिए पूरे शुऊर के साथ और इन तमाम हकीकतों को और इनके अलावा भी किताब और सुन्नत में जितनी हकीकतें आई हैं उन सब को अपनी जिंदगी में अपनाने की कोशिश करें। मैंने खुतबे मसनूना के बाद जो आयत करीमा पढ़ी, बड़ी मशहूर आयत है, ईमान वालों कुतिब अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिब अलल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम, ये रोजे तुम पर फर्ज किए गए हैं जैसे तुमसे पहले वाले लोगों पर भी फर्ज किए गए थे। अहले इल्म ने एक मतलब, एक मफहूम, एक फायदा इस आयत का ये भी लिखा है कि अल्लाह तबारक व तआला ने ये रोजे पहली उम्मतों पर भी फर्ज किए थे, अब तुम पर भी फर्ज किए हैं। देखो अल्लाह ताला देखना चाहता है जैसे अल्लाह ने तुमको उम्मते मुहम्मदिया को सब उम्मतों में सबसे अफजल बनाया है, देखो ख्याल रखो इस इबादत में भी तुम सब उम्मतों में सबसे बेहतर इबादत करने वाले बन जाओ। तुम्हारा रोजा सबके रोजों से ज्यादा बेहतर होना चाहिए। इस रोजे की इबादत को देने के अंजाम देने के मुकाबले में भी तुमको पिछली उम्मतों पर सबकत ले जाना चाहिए, इसकी फिक्र हम और आपको करनी चाहिए। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आपको रोजे जैसी अजीम इबादत की अहमियत को समझने की तौफीक अता फरमाए और बिना किसी शरई उजर के, बिना किसी शरई उजर के इस रोजे को छोड़ने से अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए। हम सबको जो भी इस रोजे के मुकल्लफ हैं और इस्तेआत रखते हैं रोजों का पाबंद बनाए। अल्लाह ताला इस इबादत की हिफाजत करने की तौफीक अता फरमाए और इस इबादत के जरिए अल्लाह ताला मेरी और आपकी हिफाजत फरमाए। अल्लाह ताला जब तक दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम पर कायम रखे और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। आमीन व आखिरु दावाना अल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।